दीवानगी जो हद से बढ़े और तुमको प्यार करना पड़े। हाँ दीवानगी जो हद से बढ़े और तुमको प्यार करना पड़े। इस में दिल फिर क्या करे जब प्यार में यूं मुश्किल पड़े। कोई न चाहे और हो जाए आँखों से आँखों का जब समझाने से ना माने पगला दीवाना बेकल मन। जब समझाने से ना माने पगला दीवाना बेकल मन। तुझसे सोचा हस्त समझो प्यार का पागल। Okay, Assalamualaikum Nazreen, welcome back to the Noon Show. Sanya Qureshi आपकी आज की मेज़बान from लड़की पंजाबन अभी रिलीज हुए UK में। तो आज हमारे साथ आए हुए हैं उनकी मार्केटिंग डिस्ट्रीब्यूटिंग हेड एंड प्रोड्यूसर अफजल खान एंड राजा तारिक। अस्सलामुअलैकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया न्यून शो पे आने के लिए। तो सुना है ये आपकी एक सेकंड प्रोडक्शन है जो अभी रिलीज हुई है UK में। तो उसमें एक नई किस्म की स्टार कास्ट है। अपार्ट फ्रॉम साइमा यू हैव अ न्यू एक्टर कॉल्ड शामिल खान, तो उनकी भी ये डेब्यू मूवी है। तो आप थोड़ा सा बता सकते हैं फ्लेवर ऑफ द जो कहानी है और कॉन्सेप्ट जो है, जो नाज़रीन अभी जिन्होंने देखा ना हो अभी तक, तो व्हाट्स द सॉर्ट ऑफ द स्टोरी लाइन बिहाइंड इट? The basic actually the storyline वो ये है कि it's actually a love story between a Sikh girl and a Muslim boy. And obviously the confrontation between the two families who obviously oppose the whole thing. And is it based Punjab, Pakistan, Punjab, or India? Is it pre-partition? Yes, no, it's post-partition, but the girl actually travels to Lahore to sort of visit the various sort of Sikh sites. And they're staying with the Pakistani family there, and she falls in love with the character. The son. Yes. Okay. तो उसमें जो है वो किस तरीके से आप डील करते हैं जो religious और emotional issues, या आप purely एक humanistic angle से उसको कहानी को लेने देते हैं as far as sort of a guy and a girl is concerned? उसमें आप किस तरह elements social, cultural, religious लाते हैं? हमने जो उसका जो religious and cultural उस पर काफ़ी पहले रिसर्च की थी, तो इसलिए कि we didn't want to show one religion being better than the other, and so really all the cultures being better than one another. We tried to actually get it as right as possible, so that we don't offend one community over other. Right. Yes, I will. Sorry. तो ये हमें लेकिन ये काफ़ी प्रॉब्लम हो गया था कि जो सिख कम्युनिटी है वो कहने लगा, उन्होंने एतराज़ किया था कि ये जो सिख कल्चर को रॉन्ग दिखा रहे हैं। तो हमने एक्चुअली शोज़ किए, प्रेस शोज़ किए हमने साउथ हॉल में भी और ब्रैडफोर्ड में भी। यहाँ पे हमने जो रिलीजियस लीडर उनको इनवाइट किया, तो आफ्टर देयर सीन द फिल्म कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, वो दे वेरी हैप्पी विद इट। तो आपने काफ़ी रिसर्च की और कम्युनिटी से सॉर्ट ऑफ इंफॉर्मेशन और शामिल होके आपने अपना ये मूवी प्रेजेंट किया। इवन जब पाकिस्तान में शूटिंग हो रही थी तो उस वक्त भी हमारे पास दो से आदमी ऑलवेज प्रेजेंट होते थे सेट पे, ताकि दे कैन एडवाइस करने के लिए कि टर्बन कैसे पहननी चाहिए, कौन सी पहननी है, या अगर ये जो काम दिखा रहे हैं ये नॉर्मली इस टाइम पे करेंगे या नहीं करेंगे। तो भी तो जो कर सकते थे हमने वो। ये जो कहानी और जिस तरीके से आपने ये बनाई है, ये काफ़ी एक ब्रॉड ऑडियंस के लिए है कि आप चाह रहे कि पाकिस्तानी, इंडियन और शायद इंशाल्लाह मेन स्ट्रीम भी देखे। इट्स अ सॉर्ट ऑफ प्रोडक्शन दैट जो दोनों को अपील करे। नहीं, हमने तो कोशिश यही की है कि इसकी जो अपील है वो एक्चुअली
वर्ल्ड वाइड करने के लिए, ताकि हमने इसकी प्रोसेसिंग भी बैंकॉक में की, ताकि इसकी क्वालिटी प्रोसेसिंग इज़ नॉट इन पाकिस्तान, प्रोसेसिंग इसकी जो साउंड इफेक्ट्स हैं वो टोटली हमने बैंकॉक में किए हैं, जहाँ की नॉर्मली हॉलीवुड फिल्म्स करते हैं यहाँ पे। तो इसकी क्वालिटी जो है वो एक्चुअली इज लाइक एनी अदर मेन स्ट्रीम फिल्म। तो इसके जो भी इसका हमने प्रोडक्शन वैल्यूज भी ट्राई टू कीप देम टू द लेवल के इट कैन गो ऑन टू मेन स्ट्रीम सिनेमा। बहुत खूब, बहुत खूब। तो राजा साहब, आप इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये अभी रिसेंटली यूके में लॉन्च हुई है, तो ये कहाँ हमारे नाज़रीन अगर देखना चाहें कहाँ लगी हुई है या कहाँ हासिल कर सकते हैं, अगर इसका वीडियो या सिनेमा पे देखना चाहें, आप जरा बता सकते हैं कि where it's available? फॉर टाइमिंग आप भूल जाएंगे इसका वीडियो कर रहा हूँ। अच्छा, अभी तो सिर्फ सिनेमा पे। अभी तो ये सिनेमा की है, एंड मेन गुड न्यूज़ इज कि ये अभी पाकिस्तान में रिलीज नहीं हुई है। अच्छा, यूके में पहले आप लॉन्च कर रहे हैं? क्योंकि विद बीइंग पैरागॉन पिक्चर्स यूके एंड पाकिस्तान, हमने यही चाहा कि हमारे यहाँ पे जितना भी ऑडियंस है, लोग शिकायतें करते रहते हैं हमें कोई अच्छी फिल्म नहीं देखने को मिलती है, पाकिस्तान में अच्छी फिल्में नहीं बनती हैं। तो हमने कहा कि क्यों ना हम एक ऐसी फिल्म बना के तो ऑडियंस को हम शुरुआत यहीं से करें और देखें कि भाई इनका लोगों का रिएक्शन क्या है फिल्म के बारे में। बिल्कुल। अब सो फार हमारी फिल्म एक हफ्ते के लिए बुक हुई थी, तो उस एक हफ्ते में जो हमारी रिस्पॉन्स है वी रियली प्लीज्ड विद इट। माशाल्लाह, ग्रेट। और जो लोग आए देखने के लिए हम उनके शुक्रगुजार है कि सपोर्ट कर रहे हैं और उन्होंने हमें बिल्कुल रिस्पॉन्स किया। और अभी वो इतनी डिमांड में है, लेकिन चूँकि हमारी फिल्म एक हफ्ते के लिए बुक थी, अब दोबारा 12 दिसंबर से रिलीज़ की जा रही है, एंड इट्स ऑल इन ऑल इट्स 25 सिनेमाज ऑल ओवर इंग्लैंड। इसमें वेल्स भी है, स्कॉटलैंड भी है, आयरलैंड भी है, एंड इट्स ऑल सिनेवर्ल्ड्स की जितनी चेन है पूरे इंग्लैंड में। यहाँ पे लंदन में फेल्थम है, इल्फर्ड है, ग्रीनवुड है, हिमालय पैलेस है, ईस्ट हाम में बॉलिन है, और उसके अलावा जो ओडियन की चेन्स हैं दे आर ऑल ओवर द कंट्री। अच्छा, वहाँ भी ओडियन पे भी लगे हैं? जी हाँ, ओडियन में, यूसीआई में, वार्नर विलेज, ये जितनी भी चेनें बड़ी हैं, तो ये 25 सिनेमाज ऐसे हैं जिनमें रिलीज की जा रही है, एंड इट्स इन वुलवरहैम्पटन, बर्मिंघम, ओडियन कॉवेंट्री एंड लेस्टर, ओडियन इन ब्रैडफोर्ड, सिनेवर्ल्ड इन ब्रैडफोर्ड, और उसके अलावा गेट्स पे, न्यूकासल साइड पे। So it's a nationwide release, and we've done it with 25 prints. Excellent. And we're really proud of it कि जो रिस्पॉन्स हमें मिली है that is very good. इसने हमें हौसला दिया कि माइंदा भी कुछ काम कर सकेंगे। जी। Brilliant. तो आप बता सकते हैं कि ये आम जो अक्सर निकल आते हैं, I'm not saying कि बॉलीवुड और लॉलीवुड नेसेसरली बुरे हैं, but अक्सर जो है मसाले मूवीज़ जो है वो अक्सर चर्न आउट करते जाते हैं, एंड कभी कभार ये फैमिली व्यूइंग के लिए सही नहीं है, या वही कहानी चली जाती है कि जस्ट द जनरल लव स्टोरी। तो इस मूवी में क्या ऐसे खुसूसियात है जो आप कह सकते हैं इट्स अ स्पेशल मूवी, इट्स डिफरेंट एंड इट विल अपील टू वाइड ऑडियंस, और खासतौर पे फैमिली व्यूइंग के लिए? तो आप बता सकते हैं कि इसकी क्या खुसूसियात है? इसका जब हमने सेंसस की ली थी तो इसका सर्टिफिकेट है 12 है, तो विच इज बेसिकली फॉर फैमिली व्यूइंग। तो मैं समझता हूँ कि अगर यहाँ के सेंसस जो है अगर वो उसको फैमिली के लेवल पे दे सकते हैं तो रियली कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। इट इज़ एक्चुअली प्योरली फॉर फैमिली व्यूइंग। इसमें कोई वायलेंस नहीं है, कोई इस तरह का वायलेंस नहीं जैसे होता है कि हमारी फिल्मों में कि अगर लड़का जा रहा है दूसरे मुल्क में जा रहा है या कहीं जा रहा है तो उसको लाने के लिए हाफ दाम में, ऐसी कोई बात नहीं है। इसमें से प्योरली लव स्टोरी ऑन ह्यूमन बेसिस। ऑन ह्यूमन बेसिस। तो कैरेक्टर्स में से कौन से सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स है? द फीमेल रोल और द मेल रोल, और बाप बनता है या जो भी इन द एक्चुअल प्लॉट? उसमें जो प्लॉट तो दोनों का जो मेल लीड एंड द फीमेल लीड, उनका ये ऑब्वियसली बिकॉज़ द स्टोरी उनकी स्टोरी है, तो ऑब्वियसली द प्रेफरल उनके जो पेरेंट्स हैं दोनों साइड्स के, वो दे पे माइनर रोल, लेकिन मेन स्टोरी उनकी है। और जो उसका लड़की का मंगेतर होता है जो इज द थर्ड मेन कैरेक्टर इन दैट। ग्रेट। तो एक कुछ साल पहले एक मूवी निकली थी बॉलीवुड की, गदर, जहाँ पार्टीशन के वक्त या जस्ट प्री पार्टीशन एक सिख लड़का जो है वो एक मुसलमान लड़की को पनाह देता है, फिर अल्टीमेटली उनकी शादी हो जाती है, देन मुस्लिम फैमिली रिजेक्ट्स हिम। तो सुना जाता है, क्योंकि आई एम फ्रॉम लाहौर ओरिजिनली इस बात कि बुजुर्ग कहते थे कि पार्टीशन से पहले कोई मज़ार है, कोई ऐसे शख्स था जो इसने एक लड़की को पनाह दी थी, उससे शादी करके उसको वापस ले अपने माँ बाप के घर, एंड ही वाज एक्चुअली स्टोन्ड टू डेथ। तो इट वाज वेरी ट्रैजिक, बट इट वाज लाइक यू आर सेइंग अ वेरी ह्यूमन लव स्टोरी। बट उसमें दोनों जो तरफ